asking you. बुकशीट जो भी आपके पास अवेलेबल है, अपार्ट फ्रॉम इट यू नीड अ पेंसिल फॉर योरसेल्फ एंड यू नीड सिजर्स एंड लास्टली यू नीड एनी डार्क कलर स्केच पेन. ओके, सो आई विल जस्ट टाइप द मटेरियल इन द चैट वंस सो दैट यू आर क्लियर विद इट. सो यू नीड ए फोर साइज शीट और अ रफ नोटबुक sheet, you need a pencil, you need scissor and any dark color. Sketch pen. So you need only one sketch pen, okay? So quickly go and get the things and show me a thumbs up so that I know you're ready with it. Yeah, thank you, Janvi. Even I'm doing good. Thank you. So quickly get the material and then show me a thumbs up. यस मैम. मैम एक और साइज रूल शीट चाहिए. देखिए एनी शीट दैट्स अवेलेबल विद यू. ओके ओके मैम. मैम दिस एनी शीट बेटा, आई हैव टोल्ड यू. ओके मैम. या एनी शीट विल वर्क. ओके यस भारत. राइट हरिंदर, थैंक यू. यू रेडी विद इट मैम? मैम गुड आफ्टरनून. वेरी गुड आफ्टरनून मैम. अब स्कूल कब से ओपन होंगे? दादी और मैम कैन गाइड यू बेटा. हुज़ैरा मैम, मैं पूछ रही हूँ मैम, हमारे पास ये स्केच बुक है मैम, हम ये यूज कर सकते हैं? यू नीड अ शीट, सो टेक आउट द शीट फ्रॉम इट. ओके मैम, इसके अंदर है शीट्स बहुत सारी. हुज़ैरा शीट एक निकाल लीजिए बाहर. Okay, because this is the same size as A4, so you can use it. Okay, now what you all have to do is, Manasvi, you need a sheet for yourself, A4 size sheet or a rough notebook sheet. You can get one dark color sketch pen, one pencil and one scissor for yourself. I will retype it in the chat if you need any reference. Okay. So A4 size sheet, rough notebook sheet, pencil, scissors, and dark color. Okay. Now what you have to do is, this is how your sheet looks, right? Aapka sheet aisa hai. Ab aapne isko half mein fold karna hai. Cross it, width wali side hai, breadth hai. So make it half. Okay, now one fold we have done. Okay, now after this, what we have to do is, can you again see a shorter side and a longer side? राइट सो शॉर्टर साइड दोनों आपने फिर से मिलानी है और फिर से एक और फोल्ड करना है. आपका शीट का साइज ये हो जाएगा.
So you have to give two folds, okay? One fold to make the paper half. Then from the shorter side, again, shorter side, hold together and turn it like this and you get this. So two folds you have to make. So please make two folds. Right. Mohammed Salmani, it's correct. Right, you, it's right. Ganesh has done it. Vedant has done it. Sanskriti has done it. Arpit has done it. Great. Ishan has done. Yash has done. No, Yash is doing. Yash, second fold we karo. Okay. All right. So we have done. Ab aapne is sheet par ऐसे डॉल ड्रॉ करनी है. सो ड्रॉ अ डॉल लाइक दिस. एंड ड्रॉ इट विद द पेंसिल ओनली. आई हैव मेड इट विद द कलर जस्ट टू मेक इट विजिबल टू यू ऑल. आप पेंसिल से बनाइएगा बिकॉज आपको कट करना है. तो आपके पास ऐसे फोर डॉल्स आएंगे जब आप इसे कट करोगे तो, क्योंकि आपने पेपर को टू टाइम्स फोल्ड किया है. तो जब आप इस पिक्चर को कट करोगे आपके पास फोर ऐसे डॉल्स आ जाएंगे. सो मेक इट विद द पेंसिल ओनली एंड देन कट इट. सो क्विकली डू द वर्क. So make a doll like this with a pencil and please cut it. You will get four such dolls from the same sheet because you have folded it two times. Please start cutting it, Arpit and Sanskriti. Start cutting your dolls. Okay, what's your name, child? It's grade 8 showing. The child who has signed in with the name Arpit, what's your name? Ma'am Parima Hewal. You said Pari? Yes, ma'am. Right. So, start cutting it now. You will get four dolls of this kind. So, these are the four dolls that you're going to get. Huzaira, start cutting it, beta. Ishan has started with it. Yes, Yug. मैं मुझे आपसे पूछना था, हमें इसको सीधा यहीं से काट देना है. हाँ बेटा, आपको डॉल का आउटलाइन चाहिए सर. ओके मैम. ओके मैम, फोर बार ना? आप एक बार कट करोगे तो ये अपने आप फोर आपके पास आ जाएगी. आपने पेपर फोल्ड किया है ना? यस मैम. तो अपने आप फोर हो जाएंगे. ठीक है. All right, Manasvi, right, I can see your dolls. Just wait for one more minute, okay? Right, it's right. Lucky, cut the doll, beta. You should get four dolls. Quickly cut it. Okay, Mohammed Salmani, I can see your dolls. Huzaira has cut it. Who else is ready? All right, Yash has cut. Yash, you've got four dolls? Okay. Pari is still cutting. Sanskriti is cutting. Janvi, are you ready? Janvi, please show the dolls with that you've cut.
Okay, now after you get four dolls, now let's proceed with the activity further. Okay, just imagine ki ye jo dolls hai na, ye aap. Okay, so it's you. I want you to take little time and think for yourself what kind of person you want to become. अब वो समझने के लिए कि मुझे कैसा पर्सन बनना है, मुझे ये क्लियर होना चाहिए कि मैं अपने अंदर क्या वैल्यूज चाहती हूँ, राइट? सो वैल्यूज लाइक काइंडनेस, कंपैशन, इंटेग्रिटी एंड ग्रैटिट्यूड, हेल्पफुल, केयरिंग, है ना? ये सब वैल्यूज होते हैं. तो आपने अब ये सोचना है कि आप किस तरीके के पर्सन बनना चाहते हो. तो उसके लिए आपको अपने लिए फोर वैल्यूज चूज करनी है, ठीक है? सो आई विल शेयर द स्क्रीन विद यू विच हैज अराउंड 30 वैल्यूज. आप इसमें से भी रेफर कर सकते हो या फिर आप अपने भी लिख सकते हो. ओके, बट द ओनली थिंग इज दैट ऑन वन डॉल यू विल राइट वन वैल्यू. So one value on one doll in the head part. Okay. अब ये जो हम activity after cutting doll कर रहे हैं, it has four steps in it. और सारे steps जो हैं हमने उसी doll पर करने हैं, ठीक है? So I request you all that you only raise your hand if you have any doubt. क्योंकि आप sharing जो है वो सबसे end में करोगे, यानी कि जब आपका step four finish हो जाएगा. उससे पहले हम शेयरिंग नहीं करेंगे, हम पहले स्टेप बाय स्टेप चलेंगे. सो द फर्स्ट स्टेप फॉर यू इज टू चूज फोर वैल्यूज फ्रॉम हियर व्हिच यू फील यू वांट टू लर्न और यू वांट टू सी इन यू, बिकॉज दैट्स हाउ यू सी योरसेल्फ इन योर फ्यूचर. ओके, तो कोई भी फोर वैल्यूज आप इसमें से चूज कर सकते हो. काइंडनेस, इंटेग्रिटी, एक्सेप्टेंस, फोकस, कमिटमेंट, ऑनेस्टी, लॉयल्टी, growth, friendship, faith, knowledge, leadership, optimism, responsibility, courage, hard work, love for family, being true to yourself, adjusting, trust, truth, blessing, curiosity, gratitude, perseverance, respect. Okay, so isme se aap koi bhi four values choose karoge aur har ek value aap ek doll par likhoge. So for example, maine values choose ki kindness, integrity, gratitude and trust. तो मैंने एक डॉल के ऊपर लिखना है हेड में काइंडनेस, फिर मैं सेकंड डॉल लूंगी, सेकंड डॉल के हेड पे मैं लिखूंगी इंटेग्रिटी. ओके, थर्ड पे आई विल राइट ग्रैटिट्यूड, फोर्थ पे आई विल राइट ट्रस्ट. तो इसी तरीके से आप अपने बारे में सोचो कि आप कौन सी वैल्यू अपने अंदर चाहते हो. दैट विल हेल्प यू टू बिकम द वे यू सी योरसेल्फ इन योर फ्यूचर. ओके, so quickly write it. After 1 minute, I'll tell you step two of the activity. Yes, Yug. मैम ऐसे हर एक डॉल के हेड पे लिख देना है कि वो कैसी है, कि कौन सी वैल्यू है. ओके मैम. हाँ जी. यस. लिख ली आफ्टर कंप्लीटिंग ऑल द फोर स्टेप्स. यस मोहम्मद सलमानी. मैम वो तो आप बोलेंगे डार्क स्केच पेन, तो मैं ब्लैक स्केच पेन यूज कर सकता हूँ. हाँ जी, ब्लैक डार्क में ही आते हैं बेटा. ओके मैम. या Yes, Naksh. मैम इन स्केच पेन से कर सकते हैं इन पे. Anyone. मैम एक चीज और, इनके इनके हेड पे लिखना है. हाँ जी, फोर वैल्यूज, एक वैल्यू एक डॉल के हेड पे आएगी. तो यानी आपने फोर वैल्यूज चूज करनी है. ओके मैम. ओके. Okay, now let's go on to step two of the activity. अब step one में हमने values लिखे, अब step two है कि
में या नेबर्स में, फ्रेंड्स में, टीचर्स में, किस में सबसे ज्यादा दिखती है? फॉर एग्जाम्पल, मैंने वैल्यू चूज की थी काइंडनेस, तो काइंडनेस मुझे सबसे ज्यादा अपनी मम्मा में दिखती है, सो आई विल राइट माई मदर. सिमिलरली इंटेग्रिटी मुझे सबसे ज्यादा अपने फादर में दिखती है. ग्रेटिट्यूड मुझे अपनी ग्रैंड मदर में दिखता है. ट्रस्ट मुझे मेरे बेस्ट फ्रेंड में दिखता है. ओके, तो इसी तरीके से आपने जो वैल्यू चूज की है, आप वन पर्सन का नेम लिखो उस वैल्यू के नीचे जिसमें वो वैल्यू आपको सबसे ज्यादा दिखती है. वो आपके नेबर्स हो सकते हैं, आपके टीचर हो सकती हैं, कोई आपका कोई फ्रेंड हो सकता है, कोई फैमिली मेंबर हो सकता है, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, ग्रैंड पेरेंट्स हो सकते हैं, सिबलिंग हो सकता है, सो एनीवन. ओके, कि आपको किसमें वो वैल्यू सबसे ज्यादा दिखती है. वी वॉन्ट वन पर्सन, बट अगर आपके माइंड में टू आ रहे हैं और आपको लगता है कि नहीं दोनों में एक जितने ही है, तो आप टू मैक्सिमम लिख सकते हो, इससे ज्यादा नहीं, नेम ऑफ द पर्सन. ओके, इन होम यू सी इट्स गेटिंग रिफ्लेक्टेड. यस हरिंदर. मैडम आपकी ना वॉइस ब्रेक हो रही थी अभी. माय इंटरनेट कनेक्शन इज फाइन बेटा, जस्ट चेक योर्स वंस. ओके, या यस लकी. ये पूरी लिस्ट लिखनी है बेटे, फोर वैल्यूज चूज करके आपने एक वैल्यू एक कार्ड पर लिखनी है, एक डॉल पर एक वैल्यू, और वो किसमें आपको सबसे ज्यादा दिखती है उनका नेम लिखना. जोया, हुजैरा, मैम मैंने वैल्यू लिख दी अपनी अपनी, तो फिर मैम क्या करना है अब? स्टेप टू, राइटिंग द नेम ऑफ द पर्सन ऑन होम वी सी ईच ऑफ दीज वैल्यूज, किसमें आपको सबसे ज्यादा दिखती है. मैम मुझे लगा कि आपने कहा था कि दोनों जगह पे लिखनी है, इसलिए मैम मैंने दोनों जगह पे लिख दी डॉल के. दोनों जगह मतलब? मैम ऐसे, मैम जैसे ये है, मैम ये है. बेटे ये तो आपने पूरा ही फिल कर दिया, तो आप बाकी कैसे लिखोगे? मैंने आपको कहा था फोर स्टेप्स है, तो ये फोर स्टेप आपके डॉल में कैसे आएंगे? इट्स ओके, पिक अप अनदर डॉल राइट नाउ. ओके मैम. बाकी तीन लिखो और ऐसे मत लिखना प्लीज. यस रुद्र. मैम हमें डॉल की हेड पे वैल्यूज लिखनी है. मैम उसके बाकी पार्ट नहीं लिखने बेटा, एक डॉल के हेड पर सिर्फ एक वैल्यू लिखनी है. आपने पहले फोर चूज करनी है, उसके बाद एक डॉल के हेड पर एक लिखोगे, तो आपके पास फोर डॉल्स हैं, तो वन वन वैल्यू एक एक डॉल के हेड पे आ जाएगी. मैम उसके मैम बाकी पार्ट में मैम वो बाकी पार्ट में आगे के स्टेप्स है, फोर स्टेप्स है, हमें फोर स्टेप्स करनी है उसमें. ठीक है मैम, वो वाले पर्सन भी लिखना है मैम, जिनके में वो सारी सबसे ज्यादा आप देखते हो. सारी नहीं, वो वाली सिर्फ एक वैल्यू, एक डॉल पर एक वैल्यू है ना बेटा. अब मैंने एक डॉल पे काइंडनेस लिखा, तो सिर्फ काइंडनेस है ना मैम. वन नेम भी लिखना है ना? हाँ जी, वन नेम उसके नीचे ही लिखना. दैट्स योर स्टेप टू. ओके, यस मनस्वी. मैम हम क्या लिख सकते हैं? मैम जैसे आपने बताया जिसमें आपको सबसे ज्यादा वो लगता है तो वैल्यू, तो मैम जैसे मुझमें ज्यादा नॉलेज है, तो मैम मैं अपना नाम नहीं, आप अपना नाम नहीं लिखोगे ना, क्योंकि आप अपनी वैल्यू पे वर्क कर रहे हो, आपको ये वैल्यू अपने अंदर बिल्ड करनी है, तो इसका मतलब आप नई वैल्यू लोगे ना जो आप अपने अंदर चाहते हो. ओके ओके ओके, नाउ वी मूव ऑन टू स्टेप नंबर थ्री. ठीक है, अब स्टेप थ्री के लिए आपने क्या करना है, आपने इन फोर वैल्यूज में से सबसे पहले कोई एक वैल्यू चूज करनी है. सो चूज वन वैल्यू आउट ऑफ फोर, कोई भी एक डॉल जिसपे आप सबसे पहले काम करना चाहोगे, वो वैल्यू का डॉल आप पिक करो, और उसके बाद उसमें लिखो कि वो वैल्यू आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है. सो स्टेप नंबर थ्री,
आप लिख रहे हो कि जो वो वैल्यू है वो क्यों आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने वैल्यू चूज करी ग्रैटिट्यूड। अब ग्रैटिट्यूड मेरे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि मैं अपनी ब्लेसिंग्स काउंट करना चाहती हूँ और मैं पीसफुल और हैप्पी पर्सन बनना चाहती हूँ टू सी हाउ मच आई एम ब्लेस्ड। तो मैं इसलिए ये चाहती हूँ। ओके, अब आप अपने बारे में सोचो कि आप उस वैल्यू को क्यों अपने अंदर बिल्ड करना चाहते हो, या वो वैल्यू आपके लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, या वो कैसे आपको हेल्प करेगी। ओके, सो राइट इट डाउन, दिस वैल्यू इज इम्पोर्टेंट फॉर मी बिकॉज, एंड जस्ट आंसर इट। So quickly write, 1 minute to write please. Why is this value important for you? Four cards में से, dolls में से आपने one doll choose करी है, जिस value पे आप सबसे पहले काम करना चाहते हो। अब आप step 3 में उसके लिए लिख रहे हो कि वो value आपके लिए क्यों important है। So this value is important for me because, and complete it further. Zoya, you are raising your hand every time I send the prompt. You are not unmuting yourself. So I really don't understand why you are even raising the hand jab aap unmute hi nahi karte apne aap ko. So please type in it in the chat what your query is. Yes, Manasvi. Ma'am, jo ye aapne third wo bataya, ma'am, wo sir main black pen se likh sakti hu. Beta, any color, but it should be dark. Okay. Ma'am, black pen use kar sakte pen? You can. Okay, ma'am. Thank you. Anvesha has done. Okay. Anvesha, no, we are not reading right now. We'll read it in the end. Step 4 ke baad. Okay. Ab jo value aapne choose kari aur likha ki ye mere liye isliye important hai, ab स्टेप 4 है उसका, आप ये लिखो कि आप क्या स्टेप्स लोगे या क्या एक्शंस करोगे ताकि वो वैल्यू आप अपने अंदर बिल्ड कर सको या अक्वायर कर सको। तो क्या स्टेप्स लोगे? फॉर एग्जाम्पल मैंने ग्रैटिट्यूड चूज किया था, मैंने लिखा वो मेरे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। अब मैं क्या क्या स्टेप्स लूंगी? लेट्स से एवरी डे व्हेन आई गेट अप इन द मॉर्निंग आई विल थैंक टू द गॉड फॉर दैट ब्यूटिफुल डे दैट ही हैज गिवन मी। Then whenever I'll eat anything, I will be thankful to the God. Then whenever I do anything, for instance, when I'm studying, when I'm reading, when I'm playing, when I'm enjoying, I'll thank to the God for every activity that I do. And in the end, before I sleep, I will just reflect over my day and see ki kaun si aisi first 3 cheezein hain ya kaun si aisi 3 things hain jiske liye main बहुत ज्यादा थैंकफुल हूँ गॉड को उस पूरे दिन के लिए। ओके, सो दीज आर 4 स्टेप्स दैट आई विल टेक सो दैट आई स्टार्ट बिल्डिंग दिस वैल्यू ऑफ माइंड, दैट्स ग्रैटिट्यूड। अब आप अपने बारे में सोचो कि आप क्या क्या स्टेप्स लोगे उस वैल्यू को अपने अंदर बिल्ड करने के लिए या उस वैल्यू को अपने अंदर अक्वायर करने के लिए। Okay, so think for the steps and write it. And once you are through, you may begin with your share. So after step 4, you can share. So please start writing what steps you will take. Yes, Yug. Ma'am, aap ek aur baar samjha dogi ek fourth baar kaise karna hai? आप क्या एक्शंस लोगे, क्या स्टेप लोगे उस वैल्यू को अपने अंदर बिल्ड करने के लिए? ओके मैम। ओके, जैसे मैंने ग्रैटिट्यूड के आपको 4 स्टेप्स बताए ना, कि मैं जब भी कुछ खाऊंगी तो मैं गॉड को थैंक यू बोलूंगी, कोई एक्टिविटी करूंगी उन्हें थैंक यू बोलूंगी, बिकॉज आई एम काउंटिंग माई ब्लेसिंग्स। ओके, सो ऐसे ही आप अपनी वैल्यू के लिए क्या स्टेप्स लोगे? यस लक्षिता, राइट मैम। हमें ना
चूज नहीं किए थे क्योंकि मैम हमारी बैटरी लो हो गई थी। Lakshita, it's almost the end of the class when you were telling me, Mita. Isn't that very late? Call back, mom. I'll reshare it for 2 minutes, the screen, quickly write, okay? All right. Yes, Zoya. Ma'am. मैम जो मैम फोर्थ में लिखना है वो मैम कहाँ पे लिखना है? मैम वहीं पे लिखना है जो मैम थर्ड वाले में करा था मैम। हाँ जी बेटा, उसी डॉल पे लिखना है और आप उसकी बैक साइड यूज कर सकते हैं फिर, अगर फ्रंट साइड फिनिश है तो। ओके यस मोहम्मद सलमान। मैम थर्ड स्टेप क्या था? सॉरी, थर्ड स्टेप वो वैल्यू आपके लिए क्यों इम्पोर्टेंट है? आपने एक वैल्यू कार्ड डाउन उठाना है जिसपे आप सबसे पहले काम करना चाहते हैं और फिर आपने अपने पास लिखना है कि वो वैल्यू क्यों इम्पोर्टेंट है और फिर स्टेप फोर में आपने लिखने हैं स्टेप्स आप क्या फॉलो करोगे ताकि वो वैल्यू आप अपने अंदर अक्वायर कर सको। या Right, so if you're through, you can share. So just raise your hand to share. Yes, Manasvi. Ma'am. Okay. Ma'am, read karke sunao aapko. Yes, which value have you chosen? Ma'am, knowledge. Okay. मैम नॉलेज मुझे सबसे ज्यादा मेरी सिस्टर में दिखती है। ओके एंड मैम मुझे नॉलेज इसलिए चाहिए, आई वांट अ नॉलेज बिकॉज़ माय एम इज सो बिग, सो आई वांट अ नॉलेज। ओके बिकॉज़ यू वांट टू फुलफिल योर एम। यस मैम एंड मैम आई थैंक टू गॉड बिफोर स्टडी। ओके और क्या स्टेप्स लोगे? मैम मैंने सिर्फ इतना ही लिखा है, थैंक टू द गॉड फॉर स्टडी। और सोचो क्या करोगे नॉलेज के लिए, क्या करना पड़ेगा? मैम मेरी डॉल तो आगे से फिल हो गई। वो कोई नहीं बेटा, पीछे की साइड भी है। ओके और बताओ क्या करना चाहिए नॉलेज के लिए, क्या नॉलेज आए? मैम मुझे अपनी स्टडी में ज्यादा ध्यान लगाना होगा। okay. और एंड मैम मुझे अपनी टीचर्स की एंड मैम जो मुझे सिखाते हैं उन सबकी रिस्पेक्ट करनी होगी एंड अपने मम्मी पापा की रिस्पेक्ट करनी होगी। इट विल नॉट ओनली कम थ्रू रिस्पेक्ट, यू हैव टू पुट अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क। फिर क्या हार्ड वर्क करोगे बताओ? मैम मैं मैम नॉलेज का मतलब सिर्फ बुक की नॉलेज नहीं होती कि जितना मैम ने पढ़ाया, फिर कैसे उसे पढ़ाओगे? मैम मैं अपनी मतलब मैं और बुक्स पढ़ के और जैसे मैम मुझे जो पढ़ा रही है उसके अलावा कुछ पढ़ के और नॉलेज सीखूंगी, इससे मेरी नॉलेज बहुत बढ़ेगी। राइट, तो फिर इसे कैसे आप अपने रूटीन में लाओगे एक्स्ट्रा जो आपको रीड करने, लाइक से कोई बुक रीड करनी है या आप कोई लाइब्रेरी की मेंबरशिप लेते हो बुक्स के लिए, तो उसे कैसे आप अपने उसमें लाओगे? How will you adopt it in your day? कैसे करोगे? मैम लाइक मैं 2 hours मेरा फ्री टाइम होता है तो मैम उसमें मैं 1 hour अपना फ्री टाइम एंजॉय कर सकती हूँ और मैम मैं 1 hour लाइब्रेरी जाके बुक्स को रीड कर सकती हूँ। ओके तो फिर ये आपने जो 2 hours कहे ये कहाँ से आ रहे हैं आपके पास? आपने आपका इट मींस कोई रूटीन है ऑलरेडी? यस मैम। Right, so you will fix it in your timetable? Yes, ma'am. This time, right. So it means first step that you have to take is definitely thanking to God. Secondly, learning everything with complete attention. Thirdly, you said ki aap aur books padhoge, right? Fourth, aap apne routine mein self-study ka bana karoge, right? So write yes. these more that you've shared. Okay. Right. Okay. Yes, Anvesha. Yes, ma'am. My
मैम ऑनेस्टी मैम ऑनेस्टी मैम माय पापा मैम मुझे अपने पापा में ऑनेस्टी दिखती है. ओके सो व्हाई इज दिस वैल्यू इम्पोर्टेंट टू यू मैम. दिस वैल्यू इज इम्पोर्टेंट बिकॉज ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी मैम. वी हैव नॉट एनी टेंशन. Okay, because there is no tension. Definitely, when you speak a lie, you are more tensed. Yes. Or आप कैसे practice करोगे? Ma'am, I sleep peacefully. How will that be honesty? Ma'am, peacefully सोने से. Ma'am, हम peacefully से सोएंगे. Ma'am, हमें भी tension नहीं होगी. हमने इससे झूठ बोला. नहीं बेटा, यहाँ सवाल है कि आप ऑनेस्टी अपने अंदर बिल्ड कैसे करोगे. पीसफुली सोने से तो नहीं आएगी ना. यस वो तो उसका इफेक्ट है राइट. कि जब आप ऑनेस्ट होते हो तो क्या इफेक्ट आप पर आता है. बट हम ऑनेस्ट कैसे बने उसके लिए आप क्या करोगे. मैम आई ऑलवेज लीड माय पेरेंट्स. ओके यू विल फॉलो योर पेरेंट्स. I will give my exam without any help. All right, that's amazing. What next? Ma'am, बस इतनी थी. Okay, अब let's say कि आपको मैम ने होमवर्क दिया और उसका रीजन ना करने का आपका ये था कि आपके माइंड से स्लिप हो गया, आप भूल गए, तो आप मैम को क्या कहोगे? मैम भूल गई. क्या कोई स्टोरी बताओगे या यही सच बोलोगे कि नहीं मैम मेरे माइंड से सच में स्लिप हो गया. राइट सो राइट दैट राइट सो वही लिखो दैट आई विल गिव द एक्यूरेट रीजन फॉर माय मिस्टेक आल्सो. ओके और अगर कोई गलती करोगे तब क्या करोगे. आपसे कोई गलती होती है फिर क्या करोगे. बताओगे छुपाओगे. बताओगे सच बताओगे तो वो भी लिखो दैट आई विल आल्सो टेल माय मिस्टेक टू the concerned person. अगर मम्मा को है पापा है जिनको भी बताना है आपको. Yes ma'am. Ma'am, I want to tell my story. What story? Ma'am, एक दिन हमारे मम्मा पापा गीजर लेने के लिए गए थे. Okay. Ma'am, जब वो गीजर लेने गए शॉपकीपर ने उन्हें 1,000 rupees एक्स्ट्रा दे दिए थे. Okay. अगले दिन मेरे मम्मा पापा उसको 1,000 rupees वापस करने गए थे. That's nice. So that shows honesty. मैं वो emotional हो गया था. Okay, that's nice. Great, Anvesha. Thank you, ma'am. So what did you learn from the story, by the way? Ma'am, honesty is best policy. Right, and also it builds trust. है ना? क्योंकि अगर ऑनेस्टी नहीं होता तो हम सब एक दूसरे पे विश्वास भी नहीं करते. यस मैम. ग्रेट थैंक यू. ओके लकी मैम हम बताएं. हाँ जी. हार्ड वर्क थैंक टू गॉड बिकॉज हार्ड वर्क इन माय स्टडी फोकस. Thank to God because focus in my study. Okay. Okay, then anyone else who wants to share? So yes, when you choose hard work in that scenario, you have to give your 100% and you got to have a proper timetable for yourself, right? So ye aapke steps honge ki main aap koi bhi kaam karoge usme apna 100% doge, kisi cheez se ghabraoge nahi, har challenge ko face karne ki try karoge. Agar help ki zarurat hai to help le sakte ho aap. Okay, and you can have your timetable. Now my last question to you all is कि ये जो आज आपने एक्टिविटी किया, जो आपने अपने बारे में थोड़ा सा एनालिसिस किया कि आप कैसे पर्सन बनना चाहते हो और
क्यों ये वैल्यू आपके लिए इम्पोर्टेंट है, तो आपको कैसे ये लाइफ में हेल्प करेगा. थिंक हाउ विल दिस एक्टिविटी और रिफ्लेक्टिंग ओवर योर सेल्फ दैट वॉट काइंड ऑफ पर्सन यू वॉन्ट टू बिकम एंड राइटिंग योर वैल्यूज एंड वॉट स्टेप्स यू विल टेक फॉर इट, कैसे हेल्प करेगा ये आपको. Jess, please unmute and answer. How will this help? How this will help you? कैसे help करेगा Jess ये activity आपको? मैम कि ऐसे हमें बनकर जैसे हमने अभी लिखा है वैसे हमने अभी बनना है. राइट, तो आपको क्लैरिटी मिले कि आपको कैसे बनना है पर्सन. राइट, यस. सो फर्स्ट थिंग डेफिनेटली इट गिव्स यू क्लैरिटी कि आपको कैसा पर्सन लाइफ में बनना है. और किसी तरीके से ये हेल्प कर सकता है आपको संस्कृति, नोइंग योर वैल्यूज एंड व्हाई इट्स इम्पोर्टेंट. संस्कृति जैन प्लीज अनम्यूट. मैम मैंने अपनी डॉल्स बना ली है. माय क्वेश्चन इज हाउ दिस एक्टिविटी विल हेल्प यू. मैम क्या आप दोबारा रिपीट कर सकते हैं एक बार? ये एक्टिविटी आपको कैसे हेल्प करेगी जो आपने अभी करी? मैम ये हमें ऐसे हेल्प करेगी जो हम चीजें जो हमारे अंदर वैल्यूज नहीं है, मतलब हम अपने अंदर वैल्यूज को देखते तो है बट वो थोड़ा कम देखते हैं हम उन्हें, तो वो हमारे वैल्यूज हमारे अंदर और हो जाएगी उस वजह से. राइट, तो यानी वो और ज्यादा स्ट्रॉन्गली बिल्ड होंगी और आपका एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर बनाने में हेल्प करेंगी. राइट, ग्रेट. एंड अपार्ट फ्रॉम इट वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, जब आप किसी चीज की इम्पोर्टेंस समझते हो तो आप वो काम जरूर करते हो. तो सो व्हेन यू रोट दैट व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट फॉर यू, देन योर ब्रेन ऑल्सो गेट्स द मैसेज दैट दिस इज इम्पोर्टेंट फॉर यू एंड इट विल स्टार्ट वर्किंग. It will start following the steps that you've written. है ना? अब छोटा सा example है. यहाँ side में अगर एक bucket है water का, ठीक है, मैं आपको कहूँगी please side कर लो, आप नहीं करोगे. But अगर मैं आपको कहूँ कि आप play कर रहे हो यहाँ पर, तो आप मतलब इससे टकरा सकते हो, आपको लग सकती है, तो आप side कर दो, तो you will definitely do it, no? Because you know you will get hurt otherwise. So when we know the importance and purpose of something, our brain also gets the clear message and it starts working. Or last step, jo aapne likha step 4, that's taking action. So definitely when you take action, as Sanskriti said, we start building these values more, jo shayad hum otherwise dhyan nahi dete aur hamare andar hai, but hum unko hone nahi karte ho. Right? So I would request you to complete this activity for all the dolls. Okay, you've completed one, so complete all the dolls and just keep it on your study table and keep looking at it every day and start following it so that you start becoming the kind of person you want to become in life. All right, so see you all. No, we may not see you, just a second. Yeah, so this is our last class for the session, by the way. We will meet maybe in the next session. So till then, enjoy and do study hard for your exams and take care. It was really nice meeting you all and listening to your amazing answers throughout the year and your reflections. So, bye, ma'am. Have a wonderful day. Enjoy. And all the best. Thank you. Thanks a lot, guys, and have a lot of fun. Okay. Bye. Bye, ma'am. Bye, ma'am. Thank you. Bye, bye. मैम ओके मैम हम कंप्यूटर रखेंगे.
adult.